मेरे दोस्तों चलिए आज आप लोगों का दम देख ही लेते हैं कि आप लोग कितने दमदार हो। आप लोगों ने दुनिया के बहुत ही ज्यादा खतरनाक गेम खेले होंगे, लेकिन देखते हैं कि आप लोग ये वाला खतरनाक गेम खेल पाओगे कि नहीं खेल पाओगे। हमें तो लगता है कि आप लोग इसे खेल ही नहीं पाओगे, क्योंकि ये दिसम सिर्फ और सिर्फ चाइना के बंदों में पाया जाता है। और यहाँ तो देखो चाइना की लड़कियां भी इस गेम को आसानी खेल रही होती है। दोस्तों वो तो करोड़ों के करोड़ों रुपए भी जीत रही होती है। लेकिन दोस्तों क्या आप लोगों को पता है इस गेम में कितना बड़ा रिस्क है। अगर कोई भी बंदे के हाथ से वाला गिलास फिसल गया तो ये अंदर रखा मगरमच्छ का बच्चा उसको जिंदा ही खा लेगा। दोस्तों लास्ट का पत्ता जब बचता है, लड़की जैसे ही फूकती है दोस्तों वो लड़की तो बहुत ही ज्यादा बेहोश हो जाती है।